हेलो नमस्कार दोस्तों। तो आज मेरा क्लर्क का एग्ज़ाम था। HP एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी क्लर्क का टाइपिंग टेस्ट था। तो आप देख पा रहे हैं, ये है जो हमें टाइप करने के लिए मिला था क्वेश्चन पेपर। तो कैसा माहौल था वहाँ पे लैब का, वो आपको बता दूं। जैसा कि हमें हमीरपुर चयन बोर्ड में देखने को मिलता है, लैब का माहौल कुछ वैसा ही था। यहाँ पे जो टाइपिंग करवा रहे हैं वो नोटपैड पे की जा रही है। यहाँ पे इनका कोई सॉफ्टवेयर नहीं है, नोटपैड पे टाइपिंग कर रहे हैं। टाइपिंग के बाद हमें जो है वो हमारी टाइपिंग जो हमने टाइप किया उसकी कॉपी हमें मिल रही है। जैसा हमें हमीरपुर चयन बोर्ड में ऐसा करते हैं वैसा ही है, साइन करके। तो ये आज का क्वेश्चन पेपर है, बाकी जे वाले ध्यान दें।